नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल कुंडी टेक में। दोस्तों आज मैं आपके सामने नेबुलाइज़र का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं। अनबॉक्सिंग के साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि आप उसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले उसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में जो बेल का आइकन है उसे भी एक बार प्रेस कर दे ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। दोस्तों एक रिक्वेस्ट हो रहा है मेरी आपसे कि मेरा चैनल नया है, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो पर लाइक कर दें ताकि मुझे आगे वीडियो बनाने में थोड़ा मोटिवेशन मिले। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ नेबुलाइज़र की। देखिए दोस्तों, ये वो नेबुलाइज़र है जिसका अनबॉक्सिंग आज मैं आपके सामने करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, ये हमारी मशीन नेबुलाइज़र की। और सबसे पहले ये हमारी मशीन नेबुलाइज़र की। ठीक है दोस्तों, और देखिए दोस्तों, ये इसका मास्क जिससे आप बच्चों को या बड़ों को भाप दे सकते हैं। दोस्तों इसके अंदर से दो मास्क निकले हैं। ये बड़ा है जिसे बड़े पर्सन के लिए है और ये छोटे बच्चे के लिए है, और ये है इसका जिसके अंदर हम दवाई डालते हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसे कैसे यूज़ किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों हमें ये इसकी वायर हमें किसी बिजली के सॉकेट में लगानी होगी। उसके बाद दोस्तों ये पाइप, इसे दोस्तों हम यहाँ पर लगाएंगे मशीन में। देखिए यहाँ पर लगाएंगे इसे। उसके बाद इसे दोस्तों इसके नीचे यहाँ लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमने लगा दिया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें इसमें दवाई रखनी होती है जो आपको डॉक्टर बोलता है डालने के लिए। इसमें ये कैसे लगाते हैं देखिए दोस्तों, मेरे पास अभी कोई दवाई नहीं है तो इसमें थोड़ा पानी डाल कर ही आपको चेक करके दिखाता हूँ इसे कैसे यूज करते हैं। अब इसे ऊपर से बंद कर देंगे। अब इसमें हम छोटा या बड़ा मास्क जो भी चाहे वही लगा सकते हैं। दोस्तों हमने इसमें लगा दिया। अब हम मशीन को ऑन करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों, ये ऐसे काम करता है। दोस्तों ये तो आपको नाक से भाप देने के लिए है। देखिए दोस्तों, आपको इसमें दो मास्क, एक छोटा और एक बड़ा, और उसके साथ में ये आपको दो अलग से दिए जाएंगे एक्स्ट्रा। इनका आपको यूँ बता देता हूँ क्या यूज है। ठीक है दोस्तों, ये हमने इसमें लगाया और मशीन को ऑन किया। इससे हम अपने मुंह में भाप ले सकते हैं ऐसे। ठीक है दोस्तों, इसमें एक दूसरा भी दिया है दोस्तों, इसे हम अपने इसमें लगाएंगे टिप में, और उसके बाद इसे ऐसे यूज करते हैं। देखिए ठीक है दोस्तों, कभी कभी ऐसा होता है कि आप जैसे अपने बच्चे को भाप देते हैं तो ऐसा होता है कि उसमें कुछ दवाई
बच जाती है, तो आप क्या करेंगे, उसका आप उसे ऐसे फेंकेंगे नहीं, बल्कि साथ में इसमें एक दिया हुआ है इधर एडजस्ट के लिए, आप ऐसे लगाएंगे और छोड़ देंगे। जब आपको यूज करना होगा तब आप निकालें और यूज करें दोस्तों। तो आज मैंने आपके सामने अनबॉक्सिंग की अपने नेबुलाइज़र की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और साथ में कमेंट भी। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लें।